आज संडे है तो सुबह का फिर से अच्छा सा नाश्ता बना दो। ये लो बेसन। ये रहा हमारा जादुई मसाला। सवारी चाहिए, अकेला है मिस्टर खिलाड़ी, मिस खिलाड़ी चाहिए, अकेला है मिस्टर खिलाड़ी, मिस खिलाड़ी चाहिए। मैंने आपका संडे का नाश्ता स्पेशल बना दिया है। ये नाश्ता आप भी ट्राई कर सकते हो, बहुत ही टेस्टी बना है।